हाय हेलो एवरीवन। आज आया हूँ मैं विनायका बाइक पॉइंट पे। यहाँ पे मैंने मेरा बाइक सर्विसिंग के लिए दिया था, आज मैं लेने के लिए आया हूँ। सो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, शायद वो फिटिंग चालू है। सो देखते हैं कैसे फिटिंग कर रहे हैं। आप लोग भी मेरे साथ देखिए। और देखिए मेरे बाइक का हालत एक एक करके खोल के रख दिया है। ये मेरा बाइक तो सुजुकी इंट्रूडर है। सो एक्चुअली ये लॉकडाउन का वजह से मैं बाइक सर्विसिंग के लिए देने को नहीं हो रहा था। 2 महीना हो गया है सर्विसिंग करके, लास्ट सर्विसिंग करके। सो आज लेके आया था। सो ऑलरेडी ऑलमोस्ट हो गया, सर्विस करके रख दिया। जस्ट तो कवर फिट कर रहे हैं लोग। ओके, सो ये पूरा नंगा दिख रहा है मेरा बाइक। अभी कवर पूरा फिट कर रहे हैं लोग। ओके, सर्विस तो मुझे अच्छा लगा। आदमी लोग अच्छा करते हैं और बात भी अच्छा करती है। मतलब प्रॉब्लम क्या है पूरा डिटेल्स पूछ के करता है। सो आप लोग भी देखिए कैसे कर रहे हैं। दोस्तों, ये जो इंडिकेटर देख रहे हो जो गिरा पड़ा है, एक्चुअली वो निकाल के क्लीन कर दिया है। अच्छे से क्लीन किया। मैंने उनको रिक्वेस्ट किया था कि ये गंदा हो गया, थोड़ा क्लीन करके दे दो। सो उन लोग ने क्लीन करके दे दिया, पूरा पानी डाल के क्लीन किया है। और भाइयों देखिए मेरा बाइक का हालत। ये देखिए इसमें स्क्रैचेस है। वो एक्सीडेंट पे मैं गिरा था, उसमें स्क्रैच हो गया। तो टैंक पे भी आपको मिलेगा, इधर भी टैंक पे भी स्क्रैचेस हो गया। मैं गिर गया था। फिर डूम पे भी दिख रहा है, तो वहाँ पे भी स्क्रैचेस हुआ था। और पता नहीं ये कवर कैसे निकल गया, स्क्रू कहाँ गायब हो गया पता नहीं। तो इसके लिए बंदा खुल रहा है, इसका नया सा कुछ स्क्रू डालने के लिए। तो स्क्रू डालने के लिए भी कितना मेहनत है, पूरा एक एक करके निकाल के डालना है। और ये दोस्तों, मैं भी सोच रहा हूँ मैकेनिक बन जाऊँ क्या। क्या देखो कितना मतलब खुशी से पूरा स्क्रू टाइट करो, खोलो, ढीला करो, क्या क्या कर रहा है। मैं भी मैकेनिक ही बन जाता हूँ, क्या बोलो दोस्तों। आप ही कमेंट्स करके बता दीजिए, मैं क्या तो मैकेनिक बन जाऊँ क्या। अच्छा लग रहा है जो ये, मतलब बैठ के देखो कितना मस्त मस्त घुमा रहे पूरा करके। हाँ, कुछ टेंशन ही नहीं, पाँव लगे तो बैठ के करके खोल रहा है। मुझे भी ऐसा अच्छा लगता है, खुल के खोलो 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 खोल के। बन जाओ क्या मैकेनिक। छोड़ दो मैकेनिक, क्या करूँ, उधर भी काम करना, इधर भी। दो जगह में काम नहीं होता है ना, क्या बोलते हैं दोस्तों।
तेरे को। बोलो। तो दोस्तों देखिए, मेरा हेलमेट का डूम टूट गया है। एक्चुअली में एक्सीडेंट हुआ था। एक्सीडेंट पे क्या हो गया ना, ये टूट गया पूरा, नीचे से स्क्रू पूरा निकल गया है। सो उनको वही बता रहा था कि आप कुछ कर सकते हो क्या, इसको ज्वाइन कर सकते हो क्या, कुछ ना कुछ, क्योंकि मुझे वो डूम लेने के लिए नहीं होता है अभी, क्योंकि ज़रूरी भी नहीं है अभी। सो उनको बोला क्या करना है, तो उसने बोला तो अपन करेंगे, ट्राई करेंगे कैसा होता है बोल के। ओके, बंदे ने पूरा फेविक्विक डाल के फिट कर दिया। सो वीडियो में आप देखिए वो कैसे किया है बोल के। बना दिया गाड़ी को, एक्सीडेंट से भाई ने बना दिया है। जो टूटा हुआ था, जो टूटा हुआ था, तो देखो ये मस्त, मतलब सही करके बना दिया। तो उसका जो मैकेनिक है ना, बोलने का चेंज कर रहा है, तो भाई ने तो मस्त बना दिया है। तो ये भाई है मेहनत, ये अच्छा बना दिया। दोस्तों अगर कोई नागरपुर एरिया में रहता है तो विनायक का 5 पॉइंट पे रिपेयरिंग या सर्विसिंग के लिए दे सकते हैं। एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट्स कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। थैंक यू। जय हिंद, वंदे मातरम।